भाईजान आज कोई आप स्कूटी नहीं देख रहे हैं, ये स्कूटी नहीं है, ये बाइक है, वो भी पेट्रोल वाली। ये एक फ्यूचरिस्टिक सी बाइक पाकिस्तान में भी आ चुकी है। आप ये देखिए 100 सीसी है, हाई स्पीड की SR 100। 1 लीटर में आपको ये 50 से 52 किलोमीटर की रेंज मिलेगी। इसमें 17 के अलाय व्हील्स दिए जाते हैं आपको। फ्रंट आपको डिस्क ब्रेक दी जाती है, बैक ड्रम ब्रेक दी जाती है। इसमें सेल्फ स्टार्ट सिस्टम भी दिया जाता है, किक से भी आप स्टार्ट कर सकते हैं। इसके अलावा और भी काफी सारे फंक्शंस हैं। अब हम बात करते हैं इसकी वेट कैपेसिटी की। 250 केजी इसकी वेट कैपेसिटी है। 4 लीटर का ऑयल टैंक दिया जाता है इसमें, तो आप इसको बहुत इजीली ड्राइव कर सकते हैं। इसमें आपको 2 रिमोट दिए जाते हैं, 2 कीज दी जाती हैं, और इसमें आपको शटर लॉक सिस्टम भी दिया जाता है। राइट स्विच ग्रुप्स की बात करें तो ये है इसका सेल्फ स्टार्ट सिस्टम। बड़ा ही प्यारा इसका मीटर दिया गया है, डिस्प्ले दिया गया है। ये लो लाइट हाई लाइट का ऑप्शन शो होता है, इंडिकेटर्स का ऑप्शन आ जाता है। ये लेफ्ट इंडिकेटर, ये राइट इंडिकेटर के साइन शो होते हैं। इसी तरह यहाँ पे गियर, आप जिस भी गियर में ड्राइव कर रहे होते हैं गियर शो होता है। जैसे देखने में जैसे जैसे आप चेंज करता जा रहा हूँ, तो आप ये देख रहे होंगे। अभी मैं इसको न्यूट्रल कर देता हूँ, ये न्यूट्रल हो चुका है। ये हॉर्न का ऑप्शन आ गया, ये इंडिकेटर्स का ऑप्शन, लो लाइट हाई लाइट का ऑप्शन है। ये इसमें चौक दी जाती है, आम बात में वो चौक नीचे की तरफ दी जाती है, ये इसकी चौक यहाँ पे आप ऐसे करेंगे तो ये इसकी चौक आ गई। ये आपका कैरियर दिया गया है, तो ये इसके विंग्स आ गए बहुत ही प्यारे। ये इसकी किक आ गई। साथ में ये देखिए इसके फुटरेस्ट आ गया, ये बड़ा प्यारा इसका एग्जॉस्ट आ गया। ये इंडिकेटर्स आ गए जो कि इतने जल्दी टूटने वाले भी नहीं है, फ्लेक्सिबल है। इसी तरह के लाइट आ गई बहुत ही प्यारी। रेस जो है आपको ड्रम ब्रेक दी जाती है, 17 के अलॉय रिम दिए जाते हैं। तो अब बात करते हैं इसकी प्राइस की। तो प्राइस की बात करें तो ये खूबसूरत बाइक जो है 100 सीसी SR 100 हाई स्पीड की, ये आपको मिलने वाली है 2,50,000 में। हाई स्पीड के पूरे पाकिस्तान में वसी तरीन डीलर नेटवर्क मौजूद है, आप इनसे रब्ता कर सकते हैं। 2 डिफरेंट कलर्स में अवेलेबल है। ये सिल्वर कलर आ गया, इसी तरह ये रेड कलर आ गया। रेड कलर तो बहुत ही प्यारा कलर है,